भारत में बने कफ सिरप से विदेशों में बच्चों की मौत होने से अधिकारियों में हड़कंप मच गया है। WHO की आपत्ति के बाद हरियाणा के अलावा दिल्ली, चंडीगढ़ के औषधि नियंत्रक विभाग की टीमें कुंडली स्थित कंपनी में पहुंची और जांच शुरू की। यहां एक हफ्ते में तीसरी बार छापेमारी की गई। दवा निर्माता कंपनी से संबंधित दवाओं के 5 सैंपल लेकर जांच के लिए भेजे गए हैं। वहीं जांच रिपोर्ट आने तक कंपनी में उत्पादन, विक्रय और निर्यात को प्रतिबंधित कर दिया गया है। दरअसल WHO ने भारत की 4 दवाओं को जानलेवा घोषित किया है। ये चारों दवाएं बच्चों को खांसी से संबंधित हैं। बता दें कि पिछले दिनों कई देशों में कफ सिरप पीने के बाद बच्चों की हालत बिगड़ने लगी थी। उनमें से कई बच्चों की तो मौत ही हो गई। अकेले अफ्रीका के गाम्बिया में ही 66 बच्चों की मौत की जानकारी मिली है। इसलिए मामले की गंभीरता को देखते हुए औषधि नियंत्रक विभाग जगह जगह छापेमारी कर रहा है। छापेमारी का निर्देशन ड्रग कंट्रोलर मनमोहन तनेजा कर रहे हैं, जबकि टीम का नेतृत्व DLO राकेश दहिया कर रहे हैं। बता दें, संबंधित कंपनी से कच्चे माल की खरीद, निर्माण में लगे केमिस्ट की योग्यता और दवा निर्यात की रिपोर्ट मांगी गई है। वहीं कंपनी के रिकॉर्ड को कब्जे में लेकर जांच की जा रही है। वहीं पूरे मामले में हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज का कहना है कि अभी मामले में जांच की जा रही है। केंद्र और हरियाणा स्वास्थ्य विभाग की टीमें सैंपल ले रही हैं। अभी कार्रवाई से पहले सैंपल्स सेंट्रल लैब कोलकाता में भेजे गए हैं। अगर कोई भी कमी पाई गई तो सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। देखिए, ये जो मामला बताया जा रहा है, हमने तुरंत संज्ञान लिया है और मैंने प्रातः उठते ही अपने ड्रग कंट्रोल को कहा कि जाकर इसकी कार्रवाई करें और केंद्र सरकार के अधिकारी भी इसकी पूरी जानकारी ले रहे हैं। केंद्र सरकार के हेल्थ सेक्रेटरी और फार्मास्यूटिकल सेक्रेटरी ने आज प्रातः ही हमारे जो हेल्थ सेक्रेटरी हैं उससे बात की है और ये निर्णय तय हुआ है कि पहले कोई कार्रवाई करने से पहले इसके हम सैंपल चेक करवा दें। तो इसके सैंपल लेके जो सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी है कैलकाटा में, वहाँ पर सैंपल भेजे गए हैं। वहाँ से रिपोर्ट आने के बाद अगर कोई चीज़ गलत हुई तो बहुत सख्त कार्रवाई करी जाएगी। बहरहाल कफ सिरप से हुई बच्चों की मौत से हर कोई दहल गया है। इसलिए हरियाणा के ड्रग कंट्रोलर मनमोहन तनेजा की अगुवाई में टीमें लगातार छापेमारी कर दवाओं के सैंपल्स की जांच कर रही हैं। अब देखना होगा दोषियों के खिलाफ कब तक कार्रवाई हो पाती है। सोनीपत से सनी मलिक, पंजाब केसरी टीवी। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।